मैं डॉक्टर वेश कुमार आपकी अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं हिचकी के एक ऐसा होम्योपैथिक मेडिसिन बतलाऊंगा जिसको खाने से अगर किनको हिचकी आ रहा है और बंद नहीं हो रहा है तो इस दवा से बिल्कुल ठीक हो जाता है। दोस्तों, हिचकी एक कोई बड़ी बीमारी है नहीं, कोई बड़ी बीमारी नहीं है, इस कोई बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन हिचकी होता क्यों है? खास करके अगर किसी को खाना खा रहे हैं, पानी कमी हुआ, उसको भी हिचकी हो जाता है। ऐसे हुआ कि ज़्यादा खाना खा लिए, अफरा टाइप के हो गए, उससे भी हिचकी होता है। ऐसा हिचकी साधारण हिचकी हुआ तो 2 घूंट पानी पी लीजिए, उससे हिचकी बिल्कुल बंद हो जाता है। किसी का अफरा हो गया, तेल वाला चीज़, छना हुआ चीज़ कुछ खा लिया, गैस ज़्यादा हो गया, उससे भी हिचकी होता है। लेकिन ये सब हिचकी कोई बड़ी समस्या नहीं है। अगर हिचकी लगातार होते हो और बंद ना हो तो उसकी ये कोई समस्या है दोस्तों, इसमें दिक्कत होता है। लेकिन अगर हैजा ये डायसेंट्री अगर उस समय अगर फैला हुआ हो, हैजा और डायसेंट्री हुआ हो और उसमें अगर आपका हिचकी बंद नहीं हो रहा है तो उस समय हिचकी एक प्राणघातक बीमारी हो जाता है। वो उसमें प्राण लेने की समस्या होता है ऐसा। लेकिन ऐसे जनरल अगर हिचकी हो तो इसमें कोई बड़ी समस्या नहीं है। तो दोस्तों, मैं अपना एक अनुभव बता रहा हूँ। एक पेशेंट जो 1-2 हफ्ता तक बड़ा हॉस्पिटल में भर्ती थे, उनका हिचकी बंद ही नहीं हो रहा था। मतलब पानी तक नहीं घोटा रहा था, पानी तक नहीं पी रहे थे हिचकी के कारण। बहुत दवाई भी चला, पानी भी चढ़ा, कोई ठीक नहीं हुआ। लास्ट में डॉक्टर बोल दिए कि लीजिए, सेवा कीजिए, ये लास्ट पोजीशन है। लेकिन मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ कि इस दवा खिलाने से मतलब उनका हिचकी बिल्कुल बंद हो गया और बिल्कुल ठीक हो गया। इसमें मेडिसिन का नाम है जिनसिंग क्यू। जिनसिंग क्यू दोस्तों, अगर हिचकी बिल्कुल बंद ना हो, कुछ घोटा नहीं रहा है, जैसे पानी भी पी रहे हैं तो मतलब लगता है कि उल्टी हो जाएगा, घोटा ही नहीं रहा है कोई हिचकी की वजह से, तो उसमें जिनसिंग क्यू रामबाण दवा है। अगर किसी का भी अगर हिचकी बंद नहीं हो रहा है तो जिनसिंग क्यू 10-10 बूंद, अगर ज़्यादा है दिक्कत तो हर आधा घंटा पर 10-10 बूंद आधा कप पानी में डालकर दीजिए। हर आधा घंटा पर हिचकी 1 से 2 दिन के अंदर में बंद हो जाता है। हिचकी समझिए कि ना, हिचकी के लिए जिनसिंग रामबाण दवा है। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में लिखिए इस दवा खाने से कितना फायदा